हाय फ्रेंड्स, ए शॉर्ट हेल्थ वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे जेड कफ सिरप के बारे में। और ये सिरप है, इसमें क्लोरफेनिरामाइन मेलेटेड और अमोनियम क्लोराइड एंड सोडियम सिट्रेट इसमें मिला हुआ है दोस्तों। और ये खांसी की बहुत ही बढ़िया सिरप है। जिन लोगों को खांसी, जुकाम, छींके आना, गले में इन्फेक्शन, बलगम आदि समस्या है, वो लोग इसका यूज कर सकते हैं अपने डॉक्टर की सलाह से, बिना डॉक्टर की सलाह से नहीं। और इसका मार्केट प्राइस 85 रुपये, हर जगह आसानी से मिल जाती है। इसको जिनलेब्स ईसा कंपनी बनाती है। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।